अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं जनाब। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। ये अभी मैं आया हूँ वापस, तो जा रहा हूँ अपने घर की तरफ। ये अगर फ़िश फार्म आज खुला होता ना तो मैं आपको ट्राउट भी दिखाता यहाँ पे, तो लेकिन बंद है काफ़ी अरसे से। मैंने कहा आगे का भी व्यू चेक करवाता हूँ। मौसम बहुत मज़े का बना हुआ है, यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा हुई है, तो मैंने जैकेट भी लगाई हुई है। देखे कितनी मोटी जैकेट है। ये स्विट्ज़रलैंड है पाकिस्तान का, लेकिन यहाँ पे कोई काम नहीं हो रहा है, रोड वगैरह नहीं हो रही है हमारी। तो हमारे गांव में अभी हॉस्पिटल भी नहीं है, तो ये सहूलत भी हमारी बुनियादी ज़रूरत है, अस्पताल, रोड और हमारे स्कूल हमारे पास है, मिडिल स्कूल तक है, तो कॉलेज यूनिवर्सिटी वगैरह नहीं है और हॉस्पिटल भी नहीं है यहाँ पे कोई हमारे गांव के अंदर। बाकी अल्लाह की कुदरत चेक करें आप, कैसे पहाड़ हैं, दरख्त, इतने बड़े बड़े दरख्त ही चेक कर लें। सुबहान अल्लाह, कितना प्यारा व्यू है यहाँ का। मैंने कहा भाइयों के साथ ये भी शेयर करते हैं। अभी वापसी पे घर की तरफ जा रहा हूँ। यहाँ तक जो इन्होंने ये रोड जो है पक्की बनाई हुई है फ़िश फार्म तक, उधर से आगे तो कच्ची है। तो ये भी अभी देखें ये टूटी हुई है सारी। ये देखें कितने बड़े बड़े पहाड़ हैं। साथ साथ में दरिया। स्विट्ज़रलैंड तो इसकी जगह इसके सामने कुछ भी नहीं है। वो तो उसको बनाया गया है और ये कुदरती है, सारा नेचुरल। इसको किसी इंसान ने नहीं बनाया, ये कुदरत ने खुद बनाया हुआ है। और स्विट्ज़रलैंड को अपने हाथों से लोगों ने बनाया है, वहाँ की हुकूमत ने। लेकिन अल्लाह पाक हमारे हुक्मरानों को हिदायत दे, तो अगर यहाँ पे जो फ़ंड आता है हमारे MNAs के अकाउंट में, वो अगर थोड़ा उसमें से अगर कोई 30% भी लगा दे ना इन इलाकों पे, उससे टूरिज़म भी बढ़ जाएगा ताकि लोगों को सहूलत हो। हमारी रोड, मेन मसला हमारी रोड का है, रोड भी अच्छी नहीं है, क्योंकि काम तो हो रहा है लेकिन बिल्कुल स्लो। अभी तकरीबन 5-6 साल हो गए रोड का काम स्टार्ट है, लेकिन अभी आधा भी नहीं हुआ है क्लियर। केल से ऊपर, केल से नीचे भी रोड ख़राब है, इतनी नहीं है, लेकिन केल से ऊपर जो आके ना फिर बहुत ज़्यादा ख़राब रोड है। तो लोग जीपें वगैरह तो आती है, लोग अपनी गाड़ियाँ नहीं लेके आ सकते केल से ऊपर। केल तक तो अपनी गाड़ी पे आते हैं लोग। 1-2 जगह हैं केल से नीचे जहाँ पे गाड़ी थोड़ी सी मुश्किल होती है चढ़ाने में, बाकी आ जाती हैं केल तक गाड़ियाँ। यहाँ पर गेस्ट वगैरह भी हैं, गेस्ट रूम बने हुए हैं, ये आ रहे हैं। व्यू चेक करें यहाँ का। जा रहा हूँ अपनी घर की तरफ। अस्सलाम वालेकुम सर। क्या हाल है सर, खैरियत है? कैसा लगा था बट आपको? बहुत अच्छा, जबरदस्त। ये आए हुए हैं गेस्ट वगैरह। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसा लगा सर ताओबट? बहुत अच्छा, व्यू कैसा है यहाँ का? जबरदस्त यार। ये भी वीडियो वगैरह शूट कर रहे हैं, तो मैंने कहा पूछ लेते हैं इनसे भी कैसा लगा ताओबट। ये गेस्ट रूम, यहाँ पे ये ठहरे हुए हैं, साथ में इनका किचन। व्यू चेक करें, बहुत ही मज़े का व्यू है इस साइड का।
मैं आपको वापस भी दिखाता हूँ, ये चेक कर, पुरसुकून जगह है। बादल उठ रहे हैं दरख्तों से और अभी हल्की हल्की बारिश होने लगी है, तो अभी दोबारा बारिश स्टार्ट हो जाएगी। आज के दिन का तो सुना है मौसम ख़राब है, आगे का पता नहीं, अभी चेक करते हैं जाके गूगल पे कितने दिन मौसम ख़राब है। वो आगे झील भी बनी हुई है, पानी बिल्कुल ही कम, छोटे छोटे बच्चे आज कल गुज़र जाते हैं इसके अंदर से। ये यहाँ पे आलू लगाए हुए हैं किसी ने, ये चेक कर। व्यू बहुत मज़े का है। हम लोग तो यहीं पे रहते हैं, हमें इतना अच्छा लग रहा है, जो बाहर से लोग आते हैं उनको कितना अच्छा लगता होगा। वैसे नहीं कहा कश्मीर जन्नत है, ये वाकई में जन्नत है। चल आगे आगे आपको सर्दियों की भी वीडियो अपलोड करेंगे, बर्फ़ों की, हम लोग किस तरह बर्फ़ों में रहते हैं यहाँ पे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओके, अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं एक नई वीडियो में।